नमस्कार मेरी प्यारी पब्लिक, आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता है। तो लीजिए। सतीश यस टी एस। ए भैया, मार्केट में नया झुनझुना आया है। द निपोरी ऑफ किंग, द टपोरी ऑफ किंग। ससुर बाप दादा मर गए कोटा का फेरी राशन खात खात, ये सरऊ बना तहाँ फलाने ऑफ किंग। सतीश यस टी एस। ये देखा, हमसे लड़ाई खातिर बरसाती मेढक की तरह ढेर किरवा फटकिरवा बज बजाए के निकरिया यहाँ। ये कीड़ा मकोड़ा सारे हमसे सट पही। और है ऑपरेटर, तनी फेंक कीड़ी का दवाई, सब सारे पटपटाए के मर जाए, सब सारे पटपटाए के मर जाए। सतीश यस टी एस।